बेसिक मैथमेटिक्स के पार्ट 12 में आपको बहुत ही ज़्यादा वेलकम है। आज हम सीखेंगे किसी भी नंबर का क्यूब निकालना जो 1 से शुरू होता है। मैंने यहाँ पे पहले ही सॉल्व कर लिया ताकि तुम्हें आसानी हो जाए, और यहाँ पे पावर 3 है यार, माई मिस्टेक, सॉरी। तो आपको जैसे नंबर लिखा हुआ है जिसकी स्टार्टिंग 1 से होती है, तो क्या करना देखो, उस नंबर को लिखो 16, फिर ये जो लास्ट वाला है 6, इसका स्क्वायर किया 36 और फिर 6 का क्यूब किया 216। फिर जो बीच के नंबर होंगे उनको इंटू 2 से मल्टीप्लाई करके जस्ट उसके नीचे लिखना है, जैसे 6 2 12, तो 12 को 6 के नीचे और 36 2 72 लिखेगा। फिर अब ऐड कर देना है कैरी वाइज, 216 का 6 लिया, 21 कैरी करके इधर इन दोनों के साथ जोड़ दिया और वो आएगा 129। उसका 9 लिया, फिर 12 कैरी करके इसके साथ भेज दिया तो आ जाएगा 30 का 0 लिया, 3 कैरी करके 1 के साथ भेज दिया तो आ जाएगा 4096। ऐसे ही तुम इसकी प्रैक्टिस करोगे तो मैं जब प्रैक्टिस कर रहा हूँ तो मुझे 3 सेकंड लग रहे हैं। आई थिंक तुम और अच्छे कर पाओगे। वीडियो अगर पसंद आई तो यार वीडियो को लाइक करो और शेयर करो उन सभी बच्चों को जो यार कोचिंग की फीस नहीं अफोर्ड कर पा रहे हैं, जिन्हें वैदिक मैथमेटिक्स सीखनी है।